इतना पैसा कमाऊंगा कि अपनी माँ को सोने की थाली में खाना खिलाऊंगा। हे भगवान, इतना पैसा कमाने के लिए तो 20-25 साल लग जाएंगे। एक साल माँ, सिर्फ 1 साल। ऐसा शॉर्टकट मारूंगा कि तेरा बेटा सीधा करोड़पति बन जाएगा। देख, जल्दी पैसा कमाने के लिए तू कोई गलत काम मत करना। हाँ, गलत काम माँ? तुझे ऐसा लगता है तेरा बेटा गलत काम करेगा? हाँ? नहीं बेटे, मगर मैं कसम खा के बोलता हूँ, मैं कोई गलत काम नहीं करूँ।